वालेकुम। चलें जी, नेक्स्ट चैप्टर है हमारा कंजेंटल लेयर्स ऑफ लेरेंजियल लेरिंग्स एंड स्टाइडर। ठीक है, अब इसमें ना कंजेंटल लेयर्स आपकी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो आपको ये नाम आना चाहिए, यहाँ से आपका जो है वो यूपी आ जाता होता है। आपके जो है 3-4 यूपी यहाँ से आए हुए हैं। तो कंजेंटल लेयर्स कौन कौन सी होती है? सबसे पहले बात करते हैं कि लेरेंजियल मलेशिया। लेरेंजियल मलेशिया बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी यूपीज़ के लिए, जो है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है। MCQs भी इसमें चाहते होते हैं। सो कंजेंटल लेरेंजियल स्टाइडर करवाता है ये सारे ही स्टाइडर करवा रहे होते हैं मेनली। उसके बाद इसके बाद जो है कंजेंटल वोकल कॉर्ड पैरालिसिस हो जाना, या कंजेंटल सब ग्लोटिक जो है स्टेनोसिस हो जाना, लेरेंजियल वेब हो जाना, सब ग्लोटिक हीमोंजियोमा होना, लेरेंजियल एसोफेजियल क्लेफ्ट, लेरेंजियल सील और लेरेंजियल सिस्ट वगैरह, ये सारे जो होते हैं ये सारे के सारे जो है ना आपके स्टाइडर करवा रहे होते हैं। सो ये आपकी इंपॉर्टेंट है और कंजेंटल लेयर्स हैं। अब हम बात करते हैं हमारे लेरेंजियल मलेशिया। सो हम इसकी बात करते हैं, आपका यूक्यू है और आपके MCQs के लिए भी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले बात ये आपकी मोस्ट कॉमन कंजेंटल अनोमली होती है किसकी? लेरिंग्स की। लेरिंग्स की मोस्ट कॉमन कंजेंटल जो पाई जाती है बच्चे में वो मेनली लेरेंजियल मलेशिया होती है। इसमें होता मेनली क्या है? सपोज करें कि ये आपकी जो है, अगर हम साइड व्यू देखें तो ये आपकी जो है ना ऊपर होती है एपिग्लोटिस होती है, फिर जो है ना वो नीचे लेरिंग्स आ जाती है, आगे जो है ना वो इस तरह एसोफेगस होता है। ठीक है, सो ये जो हमारी होती है एपिग्लोटिस होती है वो मेनली किस तरह होती है? इस तरह हो जाती है बाद में। ठीक है, ये इस तरह से जो है ना वो हो जाती है। सो ये जो ये वाली होती है हमारी एपिग्लोटिस होती है, जो ग्लोटिस के ऊपर आगे क्लोज होती है। इसमें क्या होती है कि इसमें फ्लैसिडिटी हो जाती है, मतलब ये बिल्कुल वीक सी जो है ना वो हो जाती है, फ्लैसिड हो जाती है, बिल्कुल इस तरह से जो है ना वो हो जाती है। ठीक है, अंदर तरफ जो है ना वो फ्लोपी हो जाती है। सो ये अक्सर से फ्लैसिडिटी होने की वजह से क्या होता है कि जब इंसान जो है सांस अंदर लेता है, ठीक है, जब भी सांस जो है वो अंदर लेगा तो ये इंस्पायरेशन के दौरान क्या करवाएगी? स्टाइडर करवाएगी। स्टाइडर मेनली क्या होती है कि हम जब सांस लेते हैं तो हमारी सांस लेने के साथ कोई वॉइस नहीं आती, लेकिन अगर सांस लेने के साथ इंस्पायरेशन में या फिर एक्सपायरेशन में, फिर दोनों में अगर कोई आवाज़ प्रोड्यूस हो तो उसे हम कहते हैं स्टाइडर कहते हैं। इसमें मेनली इंस्पायरेटरी स्टाइडर होता है। ये बात आपने याद रखनी है, आपके MCQs के लिए भी इंपॉर्टेंट है। होता ये है कि जब हम सांस अंदर तरफ लेते हैं तो ये फ्लैसिड है बिल्कुल, जब फ्लैसिड होगी तो फ़ौरन से जो ये अंदर तरफ इस तरह से आ जाएगी बिल्कुल, क्योंकि ये बिल्कुल फ्लैसिड सी है। सो ये अंदर की तरफ आ जाती है, इसलिए हम इसे कहते हैं कि ये इंस्पायरेटरी स्टाइडर करवा रही होती है। अच्छा, उसके बाद है ना बाज़ सियानोसिस भी करवा सकती है। अगर ये बहुत ज़्यादा जो है यहाँ तक आ जाए तो ये सियानोसिस करवा सकती है, मतलब सांस में डिफ़िकल्टी करवा सकती है, लेकिन इतना ज़्यादा कॉमन नहीं है। स्टाइडर वो कहते हैं स्टाइडर इज़ इंक्रीज ऑन क्राइंग बट सबसाइड ऑन प्लेसिंग द चाइल्ड इन प्रोन पोजीशन। ये आपकी बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि अगर क्राई करने के साथ स्टाइडर बढ़ जाए, अगर सपोज के पहले उसकी नॉइस आ रही है सांस लेने के साथ, इंस्पायरेटरी स्टाइडर आ रहा है, अगर वो बच्चा रोता है तो रोने से उसका जो है ना वो सांस की इंस्पायरेशन के दौरान जो है आवाज़ ज़्यादा आने लग जाए, स्टाइडर ज़्यादा आने लग जाए, तो हम कहते हैं कि ये जो है लेरेंजियल मलेशिया और ये आपका इंपॉर्टेंट जो है डायग्नोस्टिक पॉइंट भी है और इसके अलावा इंपॉर्टेंट MCQs भी है। सो हम बच्चों को जो है उल्टा लेटाते हैं, उल्टा लेटाएं तो जो स्टाइडर है वो बिल्कुल सबसाइड कर जाता है, बिल्कुल ठीक हो जाता है। और क्राई से बिल्कुल नॉर्मल होती है। क्राई नॉर्मल का मतलब ये है कि जब बच्चा रोता है, ठीक है, जब बच्चा रोता है तो उसकी जो आवाज़ आती है रोने की वो बिल्कुल ठीक आती है। ये नहीं कि वो बिल्कुल जो है ना, कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो रोते रोते कहते हैं गुम हो गए हैं, तो रोते रोते गुम होने का मतलब ये है कि उनकी आवाज़ बिल्कुल बैठ जाती है, तो इनमें क्राई जो है वो नॉर्मल होती है। अब ये बात आपकी डायग्नोसिस के लिए इंपॉर्टेंट है कि जब बच्चा आपके डायग्नोसिस में आता होता है कि एक बच्चा आया है बर्थ के साथ, जब से पैदा हुआ उसको जो है ना स्टाइडर है, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट बात है। इसके अलावा वो कहते हैं ये खुद ब खुद ठीक हो जाए, 2 साल के बाद जो है ना वो बिल्कुल फ्लैश नहीं रहता, बिल्कुल ठीक हो जाता है। सो आगे वो कहते हैं कि हम डायरेक्ट लेंजिस्कोप करके हम इसको एपिग्लोटिस को दे सकते हैं। अगर हम आपकी देखते हैं ना लेरिंग्स एपिग्लोटिस को, तो एपिग्लोटिस किस तरह होती है? इस तरह से आपको ओमेगा शेप जो है वो नज़र आ रही होती है। ये आपकी डायग्राम जो है वो बनी हुई है, क्योंकि वो बिल्कुल फ्लॉपी सी होती है, बिल्कुल अकटी सी हो जाती है। अकटी सी होने की वजह से हमें इस तरह से जो है ना वो नज़र आ रही होती है। ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट जो है ना MCQs है इसके अंदर। इसके अलावा जो फोल्ड होते हैं, जो ठीक है इस तरह से होता है ना सामने की तरफ, ये इस तरह होता है ना, ठीक है, इस तरह करके इस तरह हो गया, इस तरह हो गया, ठीक है। तो यहाँ जिसके एपिग्लोटिक फोल्ड होते हैं इसके, वो भी इसमें क्या होते हैं? फ्लॉपी होते हैं, ढीले ढीले से होते हैं, ठीक है। और इसके एरेक्नोइड्स जो हैं प्रोमिनेंट नज़र आ रही होती हैं। सो ये इसके अंदर जो है ना वो इंपॉर्टेंट बातें हैं। अच्छा, अब वो कहते हैं कि लेरेंजियल मलेशिया ना हम क्या करते हैं, लेरेंजियल मलेशिया जो है वो डायग्नोस नहीं करते पैरालाइज पेशेंट के अंदर, क्योंकि उसमें पहले से पैरालिसिस हुई होती है, उसे पता नहीं चलता। आगे वो कहते हैं ट्रीटमेंट ये है इसकी कि वैसे तो हमें ट्रीटमेंट नहीं करने की ज़रूरत है, क्योंकि 2 साल में खुद ब खुद सबसाइड कर जाएगा। आपने ये पॉइंट जो है ना वो लिखना है। लेकिन अगर ये जो है ना हम ट्रेकोस्टमी तब करते हैं जब उसको वाकई में सांस ना आ रही हो, ठीक है, जब ब्रीदिंग का प्रॉब्लम हो तब हम ये करते होते हैं, या फिर सुप्राग्लोडोप्लास्टी करते होते हैं जब क्या हो कि जब है ना हमारा लेरेंजियल मलेशिया बहुत सीवियर हो, या फिर 2 साल के बाद भी सबसाइड ना करे तो आपने सुप्राग्लोडोप्लास्टी करनी होती है। आगे हम बात करते हैं कंजेंटल वोकल कॉर्ड पैरालिसिस। नाम से जाहिर है कि कोई नर्व डैमेज हुई है, नर्व डैमेज होने की वजह से पैरालिसिस होती है। अब इसमें नर्व कौन सी होती है? जो नर्व सप्लाई करती है मेनली सारे के सारे वोकल कॉर्ड्स के मसल्स को, वो करती है रिकरेंट लेरेंजियल नर्व मोटर सप्लाई, यही करवा रही होती है एडक्टर्स भी और एबडक्टर्स को भी, सिवाय एक नर्व के जो कि है क्रिकोथायरॉइड CT जो है उसको सप्लाई करती है हमारी एक्सटर्नल लेरेंजियल नर्व। वो हम फर्दर जो चैप्टर पढ़ेंगे नेक्स्ट वाला, उसके अंदर हम बताऊँगी आपको नर्व सप्लाई किस तरह से है।
अच्छा, अभी ऐसा क्यों होता है कि जब है ना स्ट्रेच पड़ता है ना, जब बच्चा पैदा होता है स्ट्रेच पड़ता है, या फिर अगर फोर्स डिलीवरी वगैरह हो, कोई ट्रॉमा हो जाए, इसकी वजह से जो है ना वो वोकल कॉर्ड की पैरालिसिस हो सकती है। आगे बात करते हैं कंजेंटली सब ग्लोटिक स्टीनोसिस। पहले हमने पढ़ी थी सब ग्लोटिक स्टीनोसिस कहाँ पे थी, एक्यूट ट्रेकियो ब्रोंकोलारिंजाइटिस के अंदर क्या था कि सब ग्लोटिक स्टीनोसिस हो रही थी और इसमें स्टिपल साइन बन रहा था। सो यहाँ पे ऐसा क्या होता है कि सब ग्लोटिक स्टीनोसिस होती है। कंजेंटली क्या प्रॉब्लम होगा कि वहाँ पे जो नीचे क्रिकॉर्ड, क्योंकि क्रिकॉर्ड जो होती है वो सब ग्लोटिक होती है ना, ये जो होता है ना हम सपोज करें लेरिंग्स है, ठीक है, यहाँ पे जो है ना ग्लोटस है, यहाँ पे जो है ना वो ये है ग्लोटिक रीजन है, इसके बिल्कुल नीचे यहाँ पे जो है अगर हाइयोइड बोन है तो हाइयोइड बोन की अगर थिकनिंग हो जाए अंदर की तरफ से फाइब्रस टिश्यू आना शुरू हो जाए तो वो जो है सब ग्लोटिक स्टेनोसिस करवाती होती हैं। सो इसकी वजह से जो है अगर ये एसिम्टोमेटिक होती है, लेकिन अगर इन्फेक्शन वगैरह हो जाए तो इसमें डिस्निया और स्टाइडर वगैरह हो सकता है, क्योंकि अगर इन्फ्लेमेशन होगी तो वो मजीद स्वेल हो जाएगी, मजीद स्वेल होगी तो और प्रॉब्लम करवाएगी। अगर इसका डिस्टेंस जो है ना, तो इसका डायमीटर जो है ना 4 मिलीमीटर से कम रह जाए तो फिर इंसान को जो है ना सांस का प्रॉब्लम होता है बच्चे को। बच्चा जो है वो प्री टर्म का है तो उसमें यह है कि 3 मिलीमीटर से कम रह जाए तो प्रॉब्लमेटिक होती है। आगे हम बात करते हैं लेरेंजल वेब। लेरेंजल वेब भी आपका इंपॉर्टेंट है आपका एमसीक्यूज़ के लिहाज से और एससीक्यूज़ के लिहाज से भी। अब लेरेंजल वेब क्या होती है कि इसमें इनकम्प्लीट रीकैनलाइजेशन होती है लेरिंग्स की, ठीक है। जब बच्चा पैदा होता है तो उसकी लेरिंग्स जो है वो कैनलाइज होती है, उसके सारे जो है ना अंदर स्ट्रक्चर होते हैं वो सारे डिस्ट्रॉय होते हैं, उसकी जो है ना एक पेटेंट लेरिंग्स बन जाती है। लेकिन अगर पेटेंट लेरिंग्स ना रहे और उसके अंदर क्या हो, कोई ना कोई जाल सा रह जाए, सपोज करें कि ये जो है हमारी ये रीजन जो है हमारा ग्लोटिक रीजन है ये, ठीक है। सो अब क्या हुआ कि हमारे जो है ये वोकल कॉर्ड थे, सो वोकल कॉर्ड के दरमियान में क्या होगा, यहाँ पे ना कोई वेब रह जाए, ठीक है, यहाँ पे इस तरह से कोई वेब रह जाए, वो बिल्कुल जो है कैनलाइज ना हो, तो इसमें ना लेरेंजल वेब कहते हैं इसको, ये करवाता है एयर ऑब्स्ट्रक्शन करवाता है। अब इसमें देखें, इसमें इंपॉर्टेंट बात है कि वीक कराए, मैंने पहले बताया अगर नॉर्मल होती है इसमें वीक कराई होती है, और जब पेशेंट रोता है, बच्चा रोता है तो उसकी जो है ना एफ होने जाते, मतलब वो बोल नहीं सकता, उसकी रोने की जो है ना आवाज़ नहीं आती। सो ट्रीटमेंट इसकी यही है कि हम जो है क्या करेंगे कि हम नाइफ लेके और कार्बन डाइऑक्साइड लेजर से ना उसको कट कर देंगे, उस पार्ट को निकाल देंगे, सो इस तरह से जो है वो ठीक हो जाएगा। और इसके बाद जो है ना वो फाइब्रोस्ट ना हो, आपस में जो है ना वो चिपके ना, इसलिए हम सिलिकॉन जो है ना कील भी लगा देते हैं इसके अंदर। उसके बाद हम बात करते हैं जी फर्दर जो है कि सबग्लोटिक हेमांजियोमा। अब पेशेंट जो है आप ओपीडी में जाएंगे तो पेशेंट जो है ना इसके हेमांजियोमा के आ रहे होते हैं। जब भी हेमांजियोमा का पेशेंट आता है ना तो हमने लाजमी उसकी चेक करनी होती है कि उसके लेरिंग्स के अंदर हेमांजियोमा तो नहीं है। सो ये देखने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपने इसमें चेक करना होता है, और ये मेनली एसिम्प्टोमेटिक होता है, लेकिन अगर इंक्रीज़ कर जाए साइज़ में तो इसमें जो है प्रॉब्लमेटिक आती है। इसमें एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसमें ना जो किराया है ना वो बिल्कुल नॉर्मल है, ठीक है। स्टार्टर हो सकता है, किराया बिल्कुल नॉर्मल है, लेकिन एक बात जो इसमें इंपॉर्टेंट है वो ये कि रोने के साथ अगर बच्चा रोता है ना तो उसको जो है ना रेस्पिरेटरी ऑब्स्ट्रक्शन बढ़ जाएगा। लेकिन जब रेशियो हमने क्या पढ़ा है कि रोने के साथ जो है वो स्टार्टर बढ़ जाएगा इसका। इसमें क्या बात है, फिर हमने जो नीचे वाली बात की ये वाली, इसमें कहा था लेंज लैब में कि इसमें जो है मेनली क्या होता है कि अगर बच्चे की जो है ना वो वीक कराई होती है, बाकी सब में नॉर्मल कराई थी। भी सबग्लोटिक हेमांजियोमा की बात करें तो रोने के साथ जो है इसकी ऑब्स्ट्रक्शन जो है बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि वीनस फिलिंग होगी, वीनस फिलिंग होने की वजह से जो है ना वहाँ पे जो है ना उसको ऑब्स्ट्रक्शन फील होगी। सो हम डायरेक्ट लेंजेस कॉपी करके जो है ना हम उसमें देख लेते होते हैं, तो वहाँ पे वोकल कॉर्ड्स के अंदर जो है ना कुछ रेडिश ब्लू मैस मिल जाएगा, तो हम कहेंगे कि इसको हेमांजियोमा जो है ना वो लेरिंग्स का भी है। सो ये इसके अंदर इंपॉर्टेंट है। आगे ट्रीटमेंट ये कि हमने मेनली जो देते हैं ना आपके पास जो है ना वो आती होती है ओपीडी में पेशेंट, उनको मेनली जो है स्टीरॉइड्स देते होते हैं, डेक्सामेथासोन देते हैं और प्रेनिसोलोन देते हैं। उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड सीन कर सकते हैं, और साथ में ट्रेकियोस्टोमी कर सकते हैं अगर जो है उसको सांस का मसला वाकई में उसको आ रहा है। आगे है आपका जी लेरेंजियोएसोफेजियल क्लेफ्ट में क्या होता है, बस सिंपल सी बात है कि इसमें कुछ नहीं है, ये तीनों जो है बस ऐसे ही हैं, आपने रीड कर लें दफ़ा कि लेरेंजियोएसोफेजियल क्लेफ्ट क्या होते हैं, लेरेंस और एसोफेजियस के दरमियान क्लेफ्ट बन गया और एस्पिरेशन वगैरह होती है। लेरेंजियोसील क्या होता है, लेरेंजियल सेक्यूल है उसकी डायलेशन हो जाती है। और लेरेंजियोसिस्ट क्या होता है कि जो एपिग्लोटिक फोल्ड होते हैं, इस तरह से जो ये एपिग्लोटिस है यहाँ पे जो इसका फोल्ड होते हैं, यहाँ पे जो है ना वो बड़े बड़े सिस्ट बन जाते हैं। सो बस इसमें सिंपल सी बात है, कुछ खास नहीं है इसके अंदर। आगे हम बात करते हैं स्टॉइडर के। स्टॉइडर की डेफिनेशन आपको आना चाहिए कि क्या होता है इसमें। टर्बुलेंट एयर फ्लो थ्रू द नैरोस्ट एयर पास होता है, तो इसमें कहते हैं कि नॉइसी रेस्पिरेशन होती है। अब इसमें ये इंपॉर्टेंट बातें हैं कि इंस्पायरेटरी है, एक्सपायरेटरी है या एपिपाइफेसिक है। अब आपने इसको कैसे याद करना है, ये आप डायग्राम देखनी है। इंस्पायरेटरी की बात करें तो कब होगा, जब आपकी ग्लोटिक का रीजन है, ठीक है, ग्लोटिक रीजन से ऊपर कोई प्रॉब्लम हो, जैसे हमने बात की कि अगर सुप्राग्लोटिक स्टिच में प्रॉब्लम हो, फेरिंग्स में प्रॉब्लम हो, लेरेंजियोमलेशिया हो। लेरेंजियोमलेशिया में कौन सा होगा, इंस्पायरेटरी स्टडी होगा, मैं पहले बता चुकी हूँ आपको। इसके अलावा फेरिंग्स के अंदर कोई एब्सिस हो, ठीक है, बात तो वही होगी। अब हम बात करते हैं एस्पायरेटरी की। तो एस्पायरेटरी जो है नीचे की तरफ होते हैं, जो स्ट्रक्चर आपके ग्लोटिस से नीचे होंगे उसमें प्रॉब्लम मेनली आ रही होती है। मेनली इसमें कौन से होते हैं, ब्रोंकाई हो गया, ब्रोंकियल फॉर्म बॉडी हो गया, और ट्रेकियल स्टेनोसिस हो गया। ट्रेकिया और ब्रोंकाई का प्रॉब्लम होगा। सब ग्लोटिक रीजन बिल्कुल नहीं आएगा, उससे बिल्कुल और नीचे जो रीजन है वो वाला आएगा, ठीक है, ब्रोंकाई ट्रेक आएगा। लेकिन बायफेसिक में जो है ना बिल्कुल सब ग्लोटिक रीजन भी आ रहा होता है, ग्लोटस खुद भी आ रहा होता है, सब ग्लोटिक रीजन भी आ रहा होता है, सर्वाइकल ट्रेकिया भी आ रहा होता है, ठीक है, और रेंज पे पिलोमा भी आ रहा होता है, वोकल कॉर्ड की पैलेसिस भी इसके अंदर आ रही होती है, सब ग्लोटिस जो स्टेनोसिस भी आ रहा है।
सब ग्लोटिक रीजन और ग्लोटिक रीजन जो है वो बाइफेसिक स्टार्टर में आएंगे। बाइफेसिक में क्या होता है कि इंस्पायरेटरी भी होगा, एक्सपायरेटरी भी होगा। सो इसके अंदर जो है ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने इसको याद रखना है। आगे हम बात करते हैं ईटियोलॉजी की, तो ये आपको जो है वो यूट्यूब में आया हुआ है। आपसे जो है कोर्सेज पूछते होते हैं कि फेब्रुअरी कोर्सेज बताएं, फिर फेब्रुअरी कोर्सेज बताएं या कंजेंटल बताएं, ये तीनों आपके यूट्यूब्स हैं। सो स्टार्टर जो होता है मेनली वो कंजेंटल हो सकता है, वो एक्वार्ड भी हो सकता है। कंजेंटल की अगर हम बात करें तो कौन कौन सा होता है, वही हमने बात कर लेंगे, मलेशिया रेंजेस, वेब्स ऑफ ग्लोटिस, स्टेनोसिस, हेमेंजियोमा, वोकल कॉर्ड पैरालिसिस होगी, टंग एंड चाप नॉर्मलिटीज वगैरह हो सकती हैं। एक्वार्ड में देखते हैं तो एफेब्राइल और फेब्राइल है। अब बगैर फीवर के जो है ना वो क्या होगा कि उसमें जो है ना पेपिलोमाइटिस हो सकता है, इंजरी हो सकती है, फोन बॉडी हो सकती है, लेरेंजियल का एडिमा हो सकते हैं, या फिर एडिनोटॉन्सिल हाइपरट्रॉफी हो सकती है, कोई हाइपरट्रॉफी इसके अंदर हो सकती है। फेब्राइल की बात करें तो सारी इन्फेक्शन वाली चीज़ें आएंगी कि एपिग्लोटाइटिस हो गया, एक्यूट लेरिंजाइटिस हो गया, लेरिंजियोट्रैकाइटिस हो गया, डिफ्थीरिया हो गया, रेट्रोफेजियल एब्सिस हो गया, इन्फेक्शन मोनिकुलोसिस हो गई, पेनिलोसिस एब्सिस हो गया। ये सारे जो है ना इसके अंदर आ रहे थे, अपने इसमें से कुछ ना कुछ लाजमी 4-5 जो है याद कर लेने हैं। अच्छा, बाकी जो है ना वो इन्होंने ये आपको ईटियोलॉजी दे दी है, लेकिन ना कॉमन कॉज जो है इन्फेक्शन के अंदर फर्दर भी दी हुई है। ये तो हमने बात की स्टार्टर की मेनली इसके अंदर कि जो है ना लेरिंग्स के अंदर प्रॉब्लम आ रही होती है। सो ये बाकी वो कहते हैं कि नोज़ का प्रॉब्लम हो सकता है, ज़रूरी नहीं कि हमारा सिर्फ और सिर्फ लेरिंग्स का प्रॉब्लम ही हो, नोज़ का भी हो सकता है, टंग का भी हो सकता है, मैंडिबल का भी हो सकता है, फिर फेरेंस का हो सकता है। नोज़ की बात करें तो कॉन्ट्रेसिस होता है, टंग की बात करें तो टंग जो है ना माइक्रोग्लोसिया हो, ठीक है, बहुत बड़ी टंग हो, ये ठीक है। इसके अलावा हेमेंजियोमा हो, लिम्फेंजियोमा हो, डर्मोइड सिस्ट हो, ठीक है, सारे इसके अंदर आ रहे थे। मैंडिबल की बात करें तो मैक्रोग्नेथिया छोटी जो मैंडिबल वो होती है। इसके अलावा जो है ना आपकी पायरोबिड सिंड्रोम है इसके अंदर आ सकती है। फिर इसकी बात करें फेरेंस में क्या होता है कि कोई टॉन्सिलर हाइपरट्रॉफी हो, रेट्रोफेरेंजियल एब्सिस हो, ट्यूमर्स हो, कोई डर्मोइड हो, फेरेंस के अंदर इसमें आ रहे हैं। लेरिंग्स की हमने सारी पढ़ ली है, जब भी हमने की है सारी। फिर ट्रेकिया आती है, ट्रेकिया में कंजेंटल इन्फ्लेमेटरी और प्लास्टिक कंडीशन हो सकती हैं। और इसके अलावा रेस्पिरेटरी के अलावा बाहर कौन सी होती हैं, वो मेनली होती है कंजेंटल जो होती हैं वो होती हैं वेस्कुलर रिंग्स वगैरह हो सकती हैं, इसोफेजियल एस्ट्रेसिया हो सकता है, ट्रेकियोएसोफेजियल फिस्टुला बन सकता है जब हमने पढ़ा है अभी। इसके अलावा बाकी प्रॉब्लम भी आ सकता है, जैसे इन्फ्लेमेटरी के बाद रेट्रोफेरेंजियल एंड रेट्रोएसोफेजियल एब्सिस हो सकता है, ट्रॉमेटिक जो है ना वो एसोफेगस ऑफ मतलब एसोफेगस की फोन बॉडी हो सकती है। इसके अलावा ट्यूमर्स वगैरह ऑफ नेक हो सकते हैं। बेशक आप ये वाला जो है ना बेशक ना करें क्योंकि हम पता होती है, लेकिन ये जो है ये आपको लास्ट में आनी चाहिए, ये आपको जो है ना इंपॉर्टेंट ड्यूटी है। अब इसका हमने किस तरह मैनेज करना है इस पेशेंट को ना, पहले तो हमने बात की लेरेंजियो मलेशिया की है ना, तो लेरेंजियो मलेशिया क्वेश्चन ही आता था, इसको हम कैसे मैनेज करते हैं वो आपसे पूछते होते हैं। स्टार्टर का मेनली जो है ना अलग से क्वेश्चन नहीं आता, क्योंकि ये हमारा जो है ना एक सिम्टम भी है, साइन भी है, ना खुद भी आवाज़ आ रही होती है, पेशेंट भी मैं बता रहा होता है। सो ये एज अ टॉपिक तो आपका नहीं आता होता कि इसकी आपने किस तरह ट्रीट करा, लेकिन फिर भी आप इसको एक दफ़ा कर लें कि आपने सबसे पहले अच्छा अगर मैनेजमेंट आते हैं ना, वैसे मैनेजमेंट में जो है ना 4 स्टेप होते हैं। एक होता है आपका हिस्ट्री का होता है, फिर होता है आपका एग्जामिनेशन का होता है, ठीक है, फिर आपका होता है इन्वेस्टिगेशंस का होता है, फिर आपका होता है ट्रीटमेंट का होता है। ये 4 बातें आपने मैनेजमेंट में मस्ट मेंशन करनी होती है। सो पहले हमने उसकी हिस्ट्री ले ली है कि कब वो ऑनसेट हुआ है, बाय बर्थ है तो कब कंजेंटल होगा, मोड ऑफ ऑनसेट क्या है, अगर बहुत सडन हुआ है तो मतलब एक फॉरेन बॉडी है, अगर प्रोग्रेसिव हुआ है इसका मतलब ये है कि कोई कंजेंटल प्रॉब्लम है जो कि ऐसे जो है ना बढ़ रही है। फिर ड्यूरेशन देख लेना है, ड्यूरेशन शॉर्ट है या फिर जो है ना शॉर्ट है या फिर लॉन्ग है, तो वो हमने देख लेना है। इसके अलावा अगर फीडिंग के साथ प्रॉब्लम है, सपोज करें कि एस्पिरेशन हो रही है, तो हमें देखना है कि ट्रेसिया तो नहीं होगी, कोई क्लेफ्ट तो नहीं है, कोई वेस्कुलर रिंग तो नहीं, तो ये हमने जो है इसके साथ देख लेना होता है। सियानोटिक स्पेल्स होते हैं या नहीं होते, ठीक है, रोने के साथ होते हैं या नहीं होते, ये हमने देखना है। इसके अलावा एस्पिरेशन ऑफ मतलब इंजेक्शन तो नहीं है, फॉरेन बॉडी को ट्रॉमा की हिस्ट्री तो नहीं है। फिर उसकी एग्जामिनेशन करनी है पूरी इसकी, ठीक है, स्टार्टर जो है ना कहाँ से आ रहा है, एस्पिरेटरी है, एक्सपायरेटरी है, ये सारे इसके अंदर अपने करनी है। बेशक आप इसको रीड कर लें, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है आपने करना। आगे हम फ्लेक्सिबल फाइबर ऑप्टिक जो है लेंजोस्कोपी से हम उसको विजुअलाइज करते होते हैं, हम इन्वेस्टिगेट करते होते हैं। इन्वेस्टिगेशन मेनली जो बाकी आते होते हैं वो आपने जो है ना इसमें एक्सरे करवाना था। एक्सरे जो है ना वो आराम से आपको बता देता है, अगर सपोज रिलेशन मलेशिया है तो वहाँ पे ओमेगा शेप जो है वो एपिग्लोटिस मिल जाएगी। इसके अलावा अगर कोई फ्रंट बॉडी है, अगर फ्रंट बॉडी है तो वो हमें पता चल जाएगी इसके अंदर। और सीट स्कैन करवा लेंगे, अगर कोई बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, वेस्कुलर लियन है, कोई और मतलब और एनोमलीज हैं तो हमने सीट स्कैन करवा लेंगे, एंजियोग्राफी करवा लेंगे, उस पर कराम करवा लेंगे। डायरेक्ट लेंजोस्कोपी इसके अंदर करवा सकते हैं कि हमें कोई प्रॉब्लम जो है समझ नहीं आ रही, और फिर इसको हम जो है वो ट्रीट करते हैं। ट्रीट हम उसके बेस पे करते हैं क्या हमें डायग्नोस हुआ है। सो ये सिंपल सा था चैप्टर आपने, लेकिन बच्चे ना अक्सर चैप्टर छोड़ देते हैं, तो आपने छोड़ना नहीं है। यहाँ से आपके MCQ और UQ जो है ना वो आ जाते होते हैं, आपने करना ज़रूर है इसको। नेक्स्ट चैप्टर करते हैं आपका लेरेंजियल पैरालिसिस। लेरेंजियल पैरालिसिस जो है ना आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ये चैप्टर जो है ना अक्सर बच्चे छोड़ देते हैं, छोड़ना नहीं है आपने, इसको करना आपने इसको सारा। और कितना करना है बताती हूँ आपको, मेन ही करना है इसके अंदर। लेकिन लास्ट ईयर भी इसमें से क्वेश्चन आया था, हालांकि पास में इसमें कोई क्वेश्चन नहीं आते होते, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है आपका। अच्छा, अब हम देखते हैं जी हमारा जो है किस तरह से ब्लड सप्लाई। सबसे पहले हम जो है ना ग्लोटिस ड्रा करते हैं। ये हमारा जो है ना वो ग्लोटिस है, ठीक है, ये वाला रीजन, ये ग्लोटिस वाला जो है ना एक एरिया आ गया, ये हमने कर लिया, ठीक है। अब हम ड्रॉ करते हैं नर्व्स, कि इसमें जो है ना वो नर्व्स कौन कौन सी आ सकती हैं। अब हमें करनी है कि हमने जो है वगस नर्व ड्रॉ की। यहाँ से जो है वो न्यूक्लियस था, न्यूक्लियस के बाद जो है नर्व आई है, ठीक है। नर्व जो है ना इस तरह से लंबी होगी नर्व गई है। अब जो ये नर्व है हमारी वागस नर्व है, ठीक है, इसकी 2 ब्रांचेस होती हैं। एक इसकी ब्रांच निकलती है सुपीरियर लेरेंजियल नर्व निकलती है, एक निकलती है नीचे से जो कि हम कहते हैं रिकरेंट लेरेंजियल। हमने एक साइड बनाई है इसकी, ठीक है। सो सपोज करेंगे लेफ्ट साइड की है ये, तो हमने रिकरेंट लेरेंजियल नर्व बना ली एक, ठीक है, जो कि आ रही है, एक बना ली सुपीरियर लेरेंजियल नर्व बना रही है, सुपीरियर लेरेंजियल नर्व बना ली।
और हमारे पास रिकरेंट लेरेंजियल नर्व बना लिया हमने, ठीक है। जो हमने सुपीरियर लेरेंजियल नर्व सप्लाई की है, इसमें जो हमने बात की कि एक होती है इंटरनल, एक होती है एक्सटर्नल, ठीक है। एक्सटर्नल जो हम इसमें ड्रॉ कर लेते हैं इसको, और इंटरनल जो है हम इसमें ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये हमारे पास होगी एक्सटर्नल लेरेंजियल नर्व, और ये होगी हमारे पास इंटरनल लेरेंजियल नर्व होगी है। अच्छा, ये ब्रांच कौन सी है? वो सुपीरियर लेरेंजियल नर्व की जो है मेनली ये ब्रांचेस आ रही होती हैं। नीचे हमने बात की कि ये हमारे पास रिकरेंट लेरेंजियल नर्व है। अब हमने याद कैसे करना है? आपने इसको याद ऐसे करना है कि जो आपकी एक्सटर्नल हो गई, ठीक है, जो आपकी एक्सटर्नल है ये वाली, जो आपकी एक्सटर्नल है, ठीक है, ये वाली, और जो आपकी रिकरेंट है, ये दोनों याद रखना कि दोनों मोटर है। आपने लिखना ऐसी है कि जो आपकी है इंटरनल लेरेंजियल नर्व, उसको आपने लिखना है एस, फिर आपने लिखना है एक्सटर्नल को लिखना है एम, फिर आपने लिखना है रिकरेंट को लिखना है एस एम लिखना है, ठीक है। तो पहले एस, फिर एम, फिर एस एम, ठीक है। इसका मतलब ये है कि जो इंटरनल लेरेंजियल नर्व है वो सिर्फ सेंसरी सप्लाई देती है, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ सेंसरी सप्लाई देती है। और कहाँ पे? हमारे ग्लोटिक रीजन है ना, इसके ऊपर ये पाई जा रही है। सो ये सुप्राग्लोटिक जो स्ट्रक्चर होते हैं ना, उनको उनकी सेंसरी सप्लाई देती होती है। जबकि हमारे जो एक्सटर्नल लेरेंजियल नर्व है ये सिर्फ और सिर्फ मोटर सप्लाई होती है। और ये किससे सप्लाई करती है? मोटर भी सप्लाई करती है। आप इसलिए इसका आगे लिखना है CT लिखना है, ELN एक्सटर्नल लेरेंजियल नर्व के आगे लिखना है मोटर, मोटर के बाद सीट लिखना है। सीट का मतलब ये है कि सिर्फ और सिर्फ क्रिको थायरॉइड को सप्लाई कर रही होती है, क्रिको थायरॉइड मसल को सप्लाई करती है और किसी मसल सप्लाई नहीं करती। फिर हमने बात कर ली रिकरेंट लेरेंजियल नर्व, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सप्लाई करती है। SM का मतलब ये है कि सेंसरी सप्लाई दे रही होती है इंफ्राग्लोटिक रीजन के अंदर। इसके अलावा मोटर सप्लाई भी देती है। मोटर सप्लाई से देती है क्रिको थायरॉइड के अलावा जितने भी एडक्टर्स, एबडक्टर्स, टेंसर हैं, उन सबको सप्लाई जो है ना वो रिकरेंट लेरेंजियल नर्व कर रही होती है। तो इसकी जो है ना अगर होती है ना पैरालिसिस, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि सारे मसल जो है इसके अंदर इन्वॉल्व हो जाते हैं। अब मैंने बताया कि CD जो है वो इन्वॉल्व होता है। तो ये करता है कि ये मेनली एक टेंसर होता है, ना ही एबडक्टर है ना ही एडक्टर, सिर्फ और सिर्फ टेंसर है ये। तो ये इसके अंदर बातें सारी की सारी बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने इसको ऐसे ड्रॉ करना है, इस ड्रॉ करके आपने इसको याद रखना है, भूलना नहीं है, क्योंकि आपके इसमें जो है ना वो MCQs आ जाती होती हैं। आगे जो आपको पैराग्राफ लिखा हुआ है ये सारा का सारा आपके बारे में, इसी के बारे में लिखा हुआ है कि मोटर होती है, सेंसरी होती है, कौन कौन सी होती है, सारे इसके अंदर बताए हुए हैं। आगे हम बात करते हैं कि पैरालिसिस इसके अंदर कौन कौन सी होती हैं। अब अगर हम बात करें इसकी पैरालिसिस की, तो इसमें जो होती है रिकरेंट की भी हो सकती है, सुपीरियर लेरेंजियल की भी हो सकती है, और दोनों की भी हो सकती है। अब हम बात करते हैं कब कब कौन सी होगी। अब वो कहते हैं कि कॉजेज जो होती है लेरेंजियल पैरालिसिस की वो कौन कौन सी होती है। सुपर न्यूक्लियर हो सकती है, न्यूक्लियस के ऊपर जो है ब्रेन में हो सकती हैं, न्यूक्लियर हो सकती हैं जो कि हमारे न्यूक्लियस कहाँ से आते हैं, मेडल्ला से आ रहा होता है, वहाँ उसकी हो। इसके अलावा हाई वेगल लियंस हो सकती हैं, ठीक है, जो कि इंटरक्रेनियल इन्वॉल्व करती है, जो एग्जिट करती है वहाँ से। और उसके बाद लो वेगल जो है ना वो होती है, वहाँ पर रिकरेंट लेरेंजियल नर्व होती है, रिकरेंट लेरेंजियल नर्व मेनली इन्वॉल्व होती है और वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम करवाती है क्योंकि सारे मसल्स को ये सप्लाई कर रही होती है। सिस्टमिक कॉजेज होती हैं, डायबिटीज, सिफिलिस, डिप्थीरिया वगैरह, ये सारे भी करवा रहे होते हैं। इसके अलावा इडियोपैथिक भी इसके अंदर होती है। अब वो बात करते हैं कि रिकरेंट लेरेंजियल नर्व की पैरालिसिस है। रिकरेंट लेरेंजियल नर्व में से आपने सिर्फ रिकरेंट ही रखनी है। जब हमने देखी ये रिकरेंट सप्लाई करती है सारे मसल्स को, सेंस सप्लाई करती है लोअर पार्ट को। सो इसमें होता क्या, और होती होगी कौन सी, एक साइड की होगी। एक बात याद कर लें कि जो रिकरेंट लेरेंजियल नर्व होती है लेफ्ट साइड की, वो आर्च ऑफ एओर्टा से जो है ना वो होती हुई फिर जाके ऊपर जाती है, ठीक है। इसलिए इसका रूट जो है वो लंबा है। इसकी रूट लंबी होने की वजह से जो लेफ्ट रिकरेंट लेरेंजियल नर्व होती है वो ज़्यादा डेंजरस होती है कि उसको ट्रॉमा जो है ना वो ज़्यादा चांस होता है कि लेफ्ट की तरफ ट्रॉमा हो। सो हम बात करते हैं इसकी या फर्दर। तो इसमें क्या है कि एक तो इप्सिलेटरल पैरालिसिस होगी सारे इंट्रिंसिक मसल्स की, सिवाय क्रिको थायरॉइड की, क्योंकि क्रिको थायरॉइड कौन सप्लाई कर रही होती है, एक्सटर्नल लेरेंजियल नर्व सप्लाई कर रही होती हैं। अब आगे आप MCQ आ रहा है कि इसमें क्या होती है, पोजीशन कौन सी होती है, वो मीडियन पोजीशन होती है, पैरामीडियन पोजीशन होती है। वो कौन सी पोजीशन होती है कि ये वोकल कॉर्ड है, सपोज करें तो ये पोजीशन बिल्कुल मीडियम पोजीशन आ जाती है, बिल्कुल इस तरह से आ जाता है, ठीक है। मतलब ये थोड़े अडक्टेड पोजीशन में होते हैं, एबडक्टेड नहीं होते, अडक्टेड पोजीशन में होते हैं थोड़े से, ठीक है। तो पैरामीडियन पोजीशन या मीडियम पोजीशन इसके अंदर हो सकती है। तो वो कहते हैं कि इसकी बहुत थ्योरीज हैं कि ऐसी पोजीशन क्यों होती है। वो कहते हैं कि साइमन्स लॉ होता है, जिसमें वो कहते हैं कि बस सिंपल सी बात है, कुछ आपका इसमें आता नहीं होता। तो वो कहते हैं कि इसमें क्या होता है कि जो एबडक्टर फाइबर्स होते हैं नर्व्स के, वो फिजियोलॉजिकल नहीं होते हैं, इसलिए वो ज़्यादा ससेप्टेबल होते हैं। इसलिए जो आपकी जो पोजीशन है इसकी वो अडक्टेड में आ जाती है, क्योंकि अडक्टर फाइबर्स जो है वो पहला जो है ना वो बाद में होते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं कि वैगनर और ग्रोसमैन एक हाइपोथेसिस होती है, इसमें कहते हैं कि जो क्रिकोथायरॉइड मसल है वो इनर्वेशन ले रहा होता है। हमें पता है कि सुपीरियर लेरेंजियल नर्व से ले रहा होता है, उसकी ब्रांच आती है एक्सटर्नल लेरेंजियल नर्व की। सो ये जो है ना पोजीशन मेंटेन करता है इसकी मीडियन और पैरामीडियन। सो ये बात वैसे है तो हमारा वो टेंसर, लेकिन वो इसकी थ्योरीज में जो है ना वो ये कह रहे होते हैं। आगे वो कहते हैं कि इटियोलॉजी क्या क्या होती है इसकी, कि जो है नर्व की पैरालिसिस हो सकती है। सो आपने इटियोलॉजी जो है ना इसकी आपने करनी है यहाँ से, ये आपने टेबल करना है इसकी कॉजेज़ की कि कौन कौन सी कॉजेज़ हो सकती हैं रिकरेंट लेरेंजियल नर्व की पैरालिसिस की, ठीक है, जो कि मेनली जो है ना लो वेगल ट्रंक या रिकरेंट लेरेंजियल नर्व जो है ना वहाँ से डैमेज हो रही होती है। अब उसमें बात की है कि राइट की कब होगी और लेफ्ट की कब होगी। मैंने बताया आपको कि लेफ्ट जो है ना मोर प्रोन होती है, ज़्यादा चांसेस होते हैं कि ये वाली डैमेज हो, और दोनों कब होंगी ये भी इसके अंदर लिखी हुई सारे आपने इंपॉर्टेंट है, ये आपने करने हैं इसके अंदर, ठीक है। अब हम बात करें राइट की, तो राइट में क्या होता है, वो कहते हैं राइट साइड पे जो है नेक का ट्रॉमा हो सकता है, कोई ट्यूमर हो सकता है थायरॉइड का। थायरॉइड सर्जरी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके डायग्नोसिस में, सिनेरियो में आता ही यही है कि एक पेशेंट आया है, उसको ना थायरॉइडेक्टमी हुई है।
अगर उसकी जो है ना थायराइड की सर्जरी हुई है, उसके बाद पेशेंट प्रेजेंट किया है विद द मतलब उसकी या तो वॉइस का प्रोडक्शन का प्रॉब्लम होगा, स्टैटर हो सकता है, और इसके अलावा जो है डिस्निया हो सकता है। सो हम भी देखते होते हैं कि रीक्रेनियल नर्व तो इफेक्टेड नहीं होगी, सो इसके अंदर थायराइड सर्जरी जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा इसोफेगस कार्सिनोमा हो गया, सर्वाइकल लिम्फोडेनोपैथी हो गया, एनेरिज्म हो सकता है, कार्सिनोमा हो सकता है, लंग का टीबी हो सकता है, इडियोपैथिक हो सकता है। लेफ्ट की जो मेन है आपने याद रखनी है कि इसमें ट्रॉमा हो सकता है, थायराइड हो सकता है, थायराइड सर्जरी हो सकती है, कार्सिनोमा हो सकता है, लिम्फोडेनोपैथी हो सकती है। इसके अलावा मीडियस्टाइनम प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि ये जो है इसका लॉन्ग रूट होता है, ये मीडियस्टाइनम तक आ रही होती है, बहुत नीचे आर्टरी तक आ रही होती है, मीडियस्टाइनम तक आ रही होती है। सो वहाँ पे जो है ना ब्रोंकोजेनिक कैंसर हो गया, या फिर इस वजह से कैंसर हो गया, एओर्टिक एनेरिज्म हो गया, लिम्फोडेनोपैथी हो गई, और लेफ्ट ऑरिकल जो इलाज हो जाए, इंट्राथोरेसिक सर्जरी वगैरह, ये सारी जो इसके अंदर आ रही होती है, मीडियस्टाइनम प्रॉब्लम भी आ रही होती हैं। फिर आपका है बहुत में आपकी फिर से जो है ना थायराइड सर्जरी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके एमसीक्यूज भी है। इसके अलावा कार्सिनोमा, थायराइड कार्सिनोमा हो गया, सर्वाइकल इसोफेगस हो गया, ये सर्वाइकल लिम्फोडेनोपैथी हो गई, सारी जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर सर्जरी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मेनली जो है ना वो आइट्रोजेनिक कॉजेज इसके अंदर आ सकती हैं। सो हमने ये बात कर ली इसकी कि यूनिटल में क्या क्या होती हैं। अब उसने कहा कि इससे सिम्टम जो है ना वो ज़्यादा नहीं होते, पेशेंट जो है ना मेनली एसिम्प्टोमेटिक होता है, थोड़ी बहुत जो है ना वॉइस चेंज हो सकती है इसके अंदर, खास इसमें इतना ज़्यादा नहीं होता, ठीक है। लेकिन एस्पिरेशन, एयर ऑब्स्ट्रक्शन वगैरह ऐसा कुछ भी नहीं होता, पेशेंट जो है वो कंपनसेट कर लेता है, क्योंकि जो हेल्दी साइड होती है वो कंपनसेटरी मैकेनिज्म के थ्रू जो है ना वो ज़्यादा एक्टिव हो जाती है, सो वो जो है ना उसको न्यूट्रलाइज कर लेती है। अब वो कहते हैं ट्रीटमेंट ये है इसकी कि पहले तो हम 6 से 12 महीने ट्रीट नहीं करते होते, क्योंकि ये जो है खुद ब खुद ठीक हो सकती है, इसकी रिकवरी जो है वो हो जाती है। लेकिन वैसे ना हम जेल फॉर्म का फैट जो है ना वो हम इसके अंदर इंजेक्शन लगा सकते हैं अगर जो है ना वॉइस ठीक नहीं आ रही। उसके बाद वो कहते हैं कि रेंजोप्लास्टी टाइप 1 कर सकते हैं, ठीक है, अगर कंपनसेटरी मैकेनिज्म 6 to 12 मंथ्स के बाद भी एक्टिवेट नहीं होता है। इसके अलावा रेंजोप्लास्टी टाइप 1 जो है ना विद एटनॉइड एडक्शन, ठीक है, हमने रेंजोप्लास्टी करने के साथ हमने एटनॉइड की एडक्शन भी करवानी है, ठीक है। उसके बाद हम टेफ्लॉन इंजेक्शन के अंदर दे सकते हैं, ठीक है, ताकि जो है ना वो कोड की जो है ना वो थोड़ा सा न्यूट्रलाइज हो जाए। अगर तो जो है ना यूनिलेटरल पैरालिसिस परमानेंट हो गई है ना, फिर हमने जो है ना टेफ्लॉन का इंजेक्शन दे देते होते हैं। आगे हम बात करते हैं बायलैटरल की। अब बायलैटरल में क्या होती है कि दोनों साइड के बायलैटरल साइड के जो है ना एब्डक्टर पैरालिसिस हो जाती है, क्योंकि अगर दोनों साइड की जो है ना आपके रीक्रेनियल नर्व इफेक्ट होगी ना, इसका मतलब ये है कि इसमें जो मेनली क्या इफेक्ट होते हैं, एब्डक्टर इफेक्टेड होगी हैं, एब्डक्शन नहीं होगी, क्योंकि एडक्शन तो वो पहली हालत में ही है। हालांकि एब्डक्टर भी पैरालिस हो गया है, लेकिन फिर भी वो पोजीशन कौन सी आती है, वो एब्डक्टर वाली ही आती है, इसलिए उन्होंने कहा है कि बायलैटरल एब्डक्टर पैरालिसिस इसके अंदर का है। इसमें न्यूराइटिस और सर्जिकल ट्रॉमा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने पहले बताया कि इसके अंदर थायरोइडेक्टमी जो है ना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसके अंदर कोर्सेज में। अब वो कहते हैं कि पोजीशन क्या होती है कोर्स की पोजीशन इसके अंदर आती है ना, वो कहते हैं कि मीडियन एंड पैरामीडियन पोजीशन होती है ड्यू टू अनपोस्ट एक्शन ऑफ क्रिकोथायरॉइड मसल्स, ठीक है। दोनों के क्रिकोथायरॉइड जो मसल है उसका एक्शन जो है अगेंस्ट रिएक्शन है, इसका कोई होता नहीं है, इसलिए ऐसे पोजीशन में आ जाते हैं। ये आपने याद करना है, इसके अंदर बताती हूँ आपको, बल्कि आपको टेबल है इसके अंदर दिया हुआ एक, हाँ ये वाला, ये टेबल आपने करना है। इसमें बता रहे हो कि पोजीशन कब कैसी होती है, किस कंडीशन में क्या होती है। पहले उन्होंने कह दिया मीडियन और पैरामीडियन पोजीशन कब होती है, जब आपकी रीक्रेनियल नर्व इफेक्टेड होगी तो आपकी जो पोजीशन आएगी वो मीडियन या पैरामीडियन पोजीशन आ सकती है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास है इंटरमीडिएट में ये होता है कि पहले जो दरमियान उसका डिस्टेंस था वोकल कॉर्ड्स के, ऐसा डिस्टेंस जो था वो है कितना 1.5 मिलीमीटर। अगर अब डिस्टेंस उससे बढ़ जाए, ठीक है, इस तरह हो जाए 3.5 हो जाए, तो कब होगा, जब दोनों साइड की पैरालिसिस हो जाए। और ये कब होता है, ये जो डेथ हो जाती है जब, ठीक है, कैडावर होते हैं, जो डेथ होती है उसमें क्या होती है, रीक्रेनियल नर्व होगी, स्पिनल नर्व होगी, सब जो है पैरालिसिस हो जाती है। तो इसमें जो डिस्टेंस है वो इसका न्यूट्रल में आ जाता है, ठीक है, क्योंकि डेथ होती है तो हर चीज़ न्यूट्रल हो जाती है, सो इसकी पोजीशन भी इसकी जो है वो न्यूट्रल हो जाती है। जेंटल एब्रेशन कब होगा, मतलब इसमें मजीद जो है इसका डिस्टेंस और ज़्यादा बढ़ जाए, 7 मिलीमीटर हो जाए, हम कहते हैं जेंटल थोड़ा सा एब्रेशन हुआ है। सो ये आपका बोलते हैं जब आपकी अडक्टर सिर्फ और सिर्फ अडक्टर की पैरालिसिस होए, सिर्फ और सिर्फ पोस्टीरियर क्रिकोटनॉइड की जो है ना वो हो रही है। लेकिन ये अगर फुल एब्डक्टेड हो, मतलब फुल एब्डक्टेड का बोलते हैं जब 9.5 मिलीमीटर का डिस्टेंस इसके दरमियान आ जाए, बहुत ज़्यादा इसकी एब्डक्शन हो जाए। और होता कब है, डीप इंस्पिरेशन में होता है, और पैरालिसिस जो है साइड से पैरालिसिस जो होगी ना वो एडक्टर्स की ही होगी, एब्डक्टर जो होंगे वो ठीक होंगे। सो ये आपकी डायग्राम बनी हुई है कि मीडियन पैरामीडियन पोजीशन, फिर जो है ना थोड़ा सा और दूर के इंटरमीडिएट होती है, फिर हम और एब्डक्शन में होती है, फिर फुल होती है। सो आपने इसमें कैडावर याद करना है और मीडियन पैरामीडियन जो है वो लास्ट में इसके अंदर याद करना है कि रीक्रेनियल नर्व जैसे होता है। सो ये आप इसके अंदर इंपॉर्टेंट है। आगे हम बात करते हैं क्लिनिकल फीचर्स की, तो कब होगा, तो वो कहते हैं कि इसमें मीडियन पैरामीडियन पोजीशन होगी इसके अंदर। इसके अलावा बास का जो है ना डिस्निया हो सकता है, स्टाइडर हो सकता है, ये इसमें प्रॉब्लम आ सकती हैं और ये वर्स भी कर सकती हैं। अगर इसके साथ इन्फेक्शन हो जाए तो ये वर्स कर जाएंगे। ट्रीटमेंट ये है कि हमने इसको एयरवे को हमने ठीक करना है, तो हमने इसको ट्रेकियोस्टमी करनी है जब मेनली एब्डक्टर इन्वॉल्व हो जाएंगे इसके अंदर, ठीक है, हमने इमरजेंसी प्रोसीजर इसके अंदर करना होता है। अच्छा, वो कहते हैं कि बाकी जो हम करते होते हैं ना प्रोसीजर में ये होता है कि हम एयरवे को वाइड करते होते हैं।
क्योंकि हमारे जो हैं एबडक्टर्स नहीं रहे तो जो पोजीशन है वो कौन सी हो जाएगी, वो मीडियन हो जाएगी इस तरह से, ठीक है। तो वो और क्लोज हो जाएगी। क्लोज होने की वजह से हमें क्या करना है कि हमें इसको वाइड करना है। वाइड करने के लिए आपके सारे आगे प्रोसीजर दिए हुए हैं, जैसे कहते हैं ट्रांसफर्स, कोडोटॉमी या कशिमा ऑपरेशन कहते हैं। इसमें क्या करते हैं कि हमें ना जो आपका मेम्ब्रेनस पार्ट होता है ना कोड का, ठीक है, सॉफ्ट टिश्यू पार्ट होता है कोड का, उसको हम जो है एक्सरसाइज करते हैं एडनोइड को एक्सरसाइज करके, तो हम उसको जो ना वो ओपन कर लेते हैं। फिर वो कहते हैं पार्शियल एडनोइडक्टमी करते हैं कि हम एडनोइड्स को रिमूव कर लें। उसके अलावा जो ना री इनर्वेशन करवाते हैं। री इनर्वेशन क्या होता है कि हमने नर्व और मसल के साथ नर्व को भी लेके आते हैं किसी और मसल को, ठीक है। देखिए इतना इफेक्टिव नहीं है, कुछ खास इसमें हेल्प नहीं मिलती है। अगर थायरोप्लास्टी टाइप 2 हम कर सकते हैं, इसमें क्या करते हैं कि हम लेटरल एक्सपेंशन करनी होती है लेरिंग्स की, लेटरलाइजेशन करना होता है जितना मर्जी जितना कर सकते हैं हम उसको लेटराइज करते हैं ताकि वो जो है ना ओपन रहे, या फिर हम जो है ना एक साइड की जो ये पार्ट है ये भी रिमूव कर सकते हैं, पूरे का पूरे जो वोकल कॉर्ड है रिमूव कर सकते हैं। रिमूव करने की वजह से क्या होगा कि वहाँ पे जो है ना काफ़ी डिस्टेंस जो है ना प्रोड्यूस हो जाएगा और वो जो है ना ओपन हो जाएगी, ताकि वो एडक्टर में ना आए, ताकि सांस में प्रॉब्लम ना हो। सो यहाँ तक आपको जो है ना वो मेनली इंपॉर्टेंट था। आगे जो है आपको स्पीड लेंस ना वो इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, उनके साथ ही इफेक्टेड हो रही होती है मेनली। सो ये जो होती है ना हमारी, इसमें मेनली क्या होता है कि आपका एक तो पैरालिसिस होगा, ठीक है, स्पेलेंजियल नर्व का। साथ ही इसमें क्या होगा कि इसमें एनेस्थीसिया भी हो रहा होगा लेरिंग्स, क्योंकि लेरिंग्स में जो है सेंस सप्लाई कर रही होती है, तो इसकी जो है ना वो पैरालिसिस हो सकती है, साथ साथ एनेस्थीसिया भी हो सकता है। तो ये जो है इसके अंदर इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जो है ना आपकी बायलैटरल भी हो सकती हैं। बायलैटरल इतनी ज़्यादा कॉमन नहीं होती। सो हमारी जो मेनली कॉमन थी हमने वही कर ली है, वही आपकी आती होती है। इसके अलावा जो है ना बाकी इसमें इतना खास कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। रीड करना तो आपकी मर्ज़ी है, लेकिन इतना इंपॉर्टेंट कोई कुछ नहीं है इसके अंदर और